ये ग्रीन और पर्पल का जो कॉम्बिनेशन है ना, आई थिंक इट लुक्स ब्यूटीफुल। Look at that. फुल परफॉर्मेंस गेमिंग वाइब देता है। और इधर ना ये इंटरेस्टिंग चीज है, इधर ये देख रहे हो आप, ये जो है ना, देयर इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग, गेस व्हाट। और उसी के लिए दिस इज रिलेटेड टू दैट, ठीक है, बताने वाले हैं। तो सर इस फोन के बारे में बात करूं ना, परफॉर्मेंस जैसे K13 है अंडर 20,000, लेकिन मैं एक बात कहूं, ओह नाइस, लेकिन एक बात बताऊं, इवन इफ दिस कम्स अंडर 35,000, दिस विल बी वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मिंग स्मार्टफोन्स। टर्बो जो है वो 30,000 के नीचे ही आने वाला है। चाइनीज प्राइस में कन्वर्ट करूं तो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो इज थ्रू द रूफ। प्रोटेक्शन के बारे में एग्जैक्टली बताया हुआ नहीं है, क्या हो गया, हम गिराने वाले हैं।